हम बैठे हैं इस हुजूम में तनहां बात तो हया की है हम चाहेंगे तो मिलेंगे बहुत पर बात तो वफा की है और इसके बाद और अगला सुनिए का तसली से कभी तो पास बैठो हमारे समंदर मिला तुमें और हिस्से आए किनारे माओं ने दुआ मांगी कि बच्चे खुश रहें माओं ने दुआ मांगी कि बच्चे खुश रहें फिर बच्चों ने किया उन्हें विरद्दा आश्रम के सहारे औरत की इतनी ही एहमियत है मर्दों की जिन्दगी में शेर सुनियागा औरत की इतनी ही एहमियत है मर्दों की जिन्दगी में कि बस तुम चुप रहो और पालो बच्चे हमारे उसकी सहेलियों के इतने नखरे कि उससे भी तालुक तूट गया चांद का तो बनता था पर बरदाश्ट से बाहर हो रहे थे सितारे और एक गदल देखेगा उसके हाथों से मैं रेत की तरहा निकलूँगा रास्ता भले गलत हो पर मैं सही जगा निकलूँगा बड़ी जल्दी उसने अपने दिल में मुझे जगा दी है और देखना मैं हमेशा की तरह पहली फुरसस से निकलूँगा कब तक दफन करेगा ये जमाना मुझे मैं देखता हूँ घर तो उसका छोड़ाया पर उसके दिल से कैसे निकलूँगा तु मत करवा अपने दिल की पड़ताल यू सरेयाम देखना तेरे दिल में हर जगाय मैं ही निकलूँगा और इसके पाद एक गदल फिर में अपनी जगाया रास्ता भी तब समझाया जब हम सफर से उतारे गए जिंदगी तब रास आई जब हम जान से मारे गए बहुत शुक्रिया यूँ तो जिंदगी में हमें किसी ने कभी गले लगाया न था यू तो जिन्दगी में कभी किसी ने हमें गले लगाया न था ये बात अलग है हम दफनाने से पहले खूब सवारे गए ए जिन्दगी मेरा खुश रहना क्यों पसंदना आया तुझे फिर हर मरतबा हम एक नए दर्द से गुजारे गए फिर हर मरतबा हम एक नए दर्द से गुजारे गए सतरंज के खेल सी हमने गुजारी है ये जिन्दगी हम जिधर भी चले अपनी ही चालों से मारे गए दूसरों की जिन्दगी का समंदर बड़ा ही हसी लगता है उसकी तकलीफों से रूबरी हुए जब हम उसके किनारे गए प्यादों की कीमत शेहनसाओं को कब पता रहती है यहाँ वो तो उस बाप से पूछो जिसके दोनों बेटे जंग में मारे गए और यह आखरी दो लाइन पढ़के मैं अपनी जगह लूँगा हम भी दफतर में किसी से दिल लगाते रहे और वो भी घर पर किसी को बुलाते रहे हम भी दफतर में किसी से दिल लगाते रहे और वो भी घर पर किसी को बुलाते रहे अब कौन किस से पूछे बेवफाई का सबब सो हम चुप रहकर एक दूसरे से वफा निबाते रहे बहुत शुक्रे